जियो डिजिटल लाइफ। सो वी हैव बीन इंस्टॉल्ड जियो फाइबर। तो चलिए इस टॉपिक को खोलते हैं, रिलायंस ग्रोथ ऑफ लाइफ। चलिए खोल दे। इसके अंदर मशीन तो लग चुका है हमारे वॉल पे, वो आपको लास्ट पे दिखाऊंगा। ये हमारा इथरनेट केबल है, ये भी कुछ वायर है एक्स्ट्रा। इसके अंदर हमारी कुछ क्लिप्स हैं, कुछ नहीं बहुत सारी हैं, जिसमें जियो फाइबर हमारा टंका है। और ये गम है। दिस इज़ द मैनुअल हाउ टू यूज़ इट। ये रहा हमारा जियो फाइबर वॉल में लगा हुआ